टॉप 5 साइकोलॉजिकल फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, ह्यूमन साइकोलॉजी के अनुसार कभी भी लोगों के सामने रोना नहीं चाहिए क्योंकि इससे आप लोगों की नजर में कमजोर दिखते हैं और आपका मजाक बनाया जाता है। फैक्ट नंबर 2, लड़कियों को लड़कों के मुकाबले रंग की पहचान बहुत ज्यादा होती है। ये इनका प्राकृतिक नेचर होता है, इसीलिए लड़कियां नेचर से बहुत ज्यादा प्यार करती हैं। फैक्ट नंबर 3, औसतन लोग की तुलना में बुद्धिमान लोग अधिक भुलक्कड़ होते हैं। इसका कारण ये होता है कि वो सिर्फ वही चीजें याद रखना चाहते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और धीरे धीरे उनका दिमाग किसी तरह से डल जाता है। फैक्ट नंबर 4, साइकोलॉजी के अनुसार शाम 6 बजे के आसपास नहीं सोना चाहिए, इससे आपके दिमाग पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। फैक्ट नंबर 5, साइकोलॉजी के अनुसार अधिक ओवर थिंकिंग करने वाले एक अच्छे दोस्त और अच्छे सलाहकार बनते हैं। उन्हें उन भावनाओं का भी अनुभव होता है जिन्हें सामान्य इंसान सोचना ही नहीं चाहते। फैक्ट मजेदार लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।